सांस लेके छोड़ दो। नहीं आने देना, रोक के रखना है, रोक के रखना। सांस लो, एक छोड़ दो। खुला शोल्डर पूरा खड़े हो जाओ, पकड़ लेना तुमको। फिसल जाती हूँ। सपोर्ट लो, खड़े हो जाओ, सपोर्ट ले। पीछे जाओ, रुको, पीछे जाओ, मैं जा रही हूँ। पीछे जाओ। दर्द सही हुआ और थोड़ा थोड़ा सब जगह से खुला है। थोड़ा ऐसे करके देखो। पहले जो हम हाथों को टच नहीं कर पा रहे थे, अभी कोई दर्द है इसमें? खुलने लगा है, ठीक है। पहले से तो बहुत कम है।